अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पाक टेक्निकल टीवी और आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे वीवो Y19s प्रो। ऑनलाइन ऑर्डर किया है प्राइजोए से। मोबाइल हमारे पास आ चुका है और यहाँ पर इसके कुछ हाईलाइट फीचर हैं वो आप देख सकते हैं। 6 GB प्लस 128 GB। इसको बॉक्स से बाहर निकालते हैं। ये नहीं, ये हमारा मोबाइल है और डब्बे में देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। पावर ऑन हो रहा है और डब्बे में है जी इसके साथ में एक इसका सिम इंजेक्टर टूल है और एक इसका अडाप्टर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 वाट। और ये इसकी चार्जिंग केबल है टाइप ए से टाइप सी। और इसके साथ ये एक इसकी यूज़र मैनुअल है, मेमोरी कार्ड वगैरह है। और ये इसका एक सिलिकॉन केस है। इन सारी चीज़ों को रखते हैं साइड पे। अब आ जाते हैं मोबाइल की तरफ। और मोबाइल को यहाँ पर आप देख सकते हैं सेंटर में यहाँ पर कैमरा है और इसकी साइड में पावर बटन है, वॉल्यूम अप डाउन बटन है। और नीचे इसके स्पीकर ग्रिल है, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट है, मैक है और 3.5 mm जैक है, हैंड फ्री जैक इसके लगा सकते हैं। और यहाँ पर इसका सिम इंजेक्टर टूल से मदद से सिम स्लॉट को बाहर निकाल लेंगे। और यहाँ पर इसका स्पीकर है और बैक साइड पे वीवो की ब्रांडिंग। और बैक साइड पर वीवो की ब्रांडिंग है। और ये दो कैमरे हैं, एलईडी लाइट है और ये एक नोटिफिकेशन लाइट है। और अब चलते हैं मोबाइल की तरफ, इसको स्टार्ट करते हैं। ये ले जाना है, मोबाइल हमारा स्टार्ट हो चुका है। और इसके कैमरे का रिजल्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसके कैमरे का रिजल्ट है। तो अब चलते हैं इसकी सेटिंग में। और अब यहाँ पर मैं आपको मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट दिखा देता हूँ और बाकी चीज़ें भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। 6 GB प्लस 6 GB रैम आपकी आप अपग्रेड कर सकते हैं और ये एंड्रॉयड 15 पे है। और इसके अलावा 128 GB मेमोरी, 10 GB स्टोरेज इस्तेमाल हो रही है। उम्मीद करते हैं आज की छोटी सी इन्फॉर्मेशन वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।